एक गांव के पास वाले दरिया में अचानक से पानी बेकाबू हो जाता है। पानी की लहरें किनारों से टकराने लगती है। गांव में सैलाब आ जाता है। सैलाब का पानी गांव में हर तरफ फैल जाता है। सब कुछ तबाह हो जाता है। सब लोग जल्दी जल्दी गांव से बाहर निकल आते हैं और नुकसान से बच जाते हैं। मगर एक गाय का बच्चा एक घर की छत पर परेशान खड़ा होता है। एक रेस्क्यू हेलीकॉप्टर उड़ रहा होता है। एक एहलकार दूरबीन से गाय के बच्चे को देख लेता है। गाय के बच्चे को हेलीकॉप्टर की मदद से रेस्क्यू एहलकार बचा लेते हैं। गाय के बच्चे को हेलीकॉप्टर में बिठा कर ले आते हैं। सब बड़े खुश होते हैं। अरे यार, ये क्या? आपने अभी तक उन बहादुर रेस्क्यू एहलकारों के लिए एक लाइक तक नहीं किया।